Hello, dear students. I hope all of you are fine, happy, and healthy. You know that we have started fourth chapter of your Flamingo unit, and the title is The Rat Trap. And we had finished the first part of it, and today we will continue this with the second part of the lesson. In last lecture, we had finished this paragraph, and the last line was that the rat trap seller went to the old man's house who was a crofter in Romsko iron mill. ये information आपको आपके MCQ के लिए याद रखनी है, इसलिए मैंने ये repeat की है. तो जो old man था वो क्रॉफ्टर था. ही वॉज अ क्रॉफ्टर एट रोम्सको आयन मिल. रोम्सको आयन मिल में ही वॉज वर्किंग एज अ क्रॉफ्टर. एंड दे हैड डिनर टुगेदर, दे प्लेड मौजलीज, एंड द मैन स्टार्टेड रिवीलिंग हिज सीक्रेट. ही वॉज वेरी जेनरस in giving food also and in revealing the secret things about his personal life also. So what did he inform? He informed that. यहाँ पे हमने ये किया था, the guest was informed, it is passive voice, उसको ये inform किया गया कि he had a cow and the cow was very helpful in earning money and she could give milk for the creamery also. And last month he had received all of 30 kronor. ये information आपको MCQ के लिए याद रखनी है. 30 kronor. Kronor is a Swedish currency. ये Sweden की currency है. मैंने बिगिनिंग ऑफ द लेक्चर ही आपको बोला था कि या इस यूनिट में हम थोड़ा सा स्वीडिश एटमोस्फियर में जाएंगे. तो ये क्रोनोर है, ये स्वीडिश करेंसी है. तो आगे बढ़ते हैं हम. द स्ट्रेंजर मस्ट हैव सीन इनक्रेड्यूलस. इनक्रेड्यूलस इट मीन्स डिसबिलीफ. विधा ध्यान में उसको शायद आया नहीं होगा. ओल्ड मैन ने सोचा कि स्ट्रेंजर मस्ट हैव सीम्ड इनक्रेड्यूलस. इनक्रेड्यूलस एटले डिसबिलीफ. उसने शायद उसको ध्यान में नहीं आया होगा कि इस आदमी ने 30 करोड़ रुपीस मिल्क में से कमाए हैं. फॉर द ओल्ड मैन, इसीलिए ओल्ड मैन ने क्या किया, ही गॉट अप एंड वेंट टू द विंडो, टुक डाउन अ लेदर पाउच व्हिच हंग ऑन अ नेल इन द वेरी विंडो फ्रेम एंड पिक्ड आउट थ्री रिंकल्ड 10 क्रोनोर बिल्स. उसने बोला कि मैं 30 क्रोनोर्स ये काउ मिल्क में से मैंने अर्न किया है. तो ओल्ड मैन को लगा कि स्ट्रेंजर ने उसकी बात सच नहीं मानी है. ही सीम्ड इनक्रेड्यूलस एंड दैट्स व्हाई उसको अपनी बात का प्रूफ देने के लिए ओल्ड मैन अपनी जगह से उठ गया एंड वेंट टू द विंडो. वहां विंडो थी, वहां पे गया और एक लेदर पाउच, वहां पे एक नेल थी, वहां से वो रखा हुआ था एक लेदर पाउच, वो उसने निकाला और उसमें से ओल्ड रिंकल्ड 10 क्रोनोर बिल्स करेंसी नोट्स उसने दिखाई. तो 30 क्रोनोर ही हैड अर्न एंड ही शोड द प्रूफ टू हिज गेस्ट. दिस ही हेल्ड अप बिफोर द आईज ऑफ गेस्ट. अपनी जो करेंसी, अपनी कमाई थी, वो गेस्ट के आईज के सामने उसने दिखाई, नोडिंग नोइंगली एंड then stuffed them back into the pouch. वो उसको दिखाई, उसके सामने हिलाई और देखिए मैंने पैसे कमाए लास्ट मंथ, और फिर उसी जगह जो विंडो के पास में ही थी वहां पे उसने रख दी. The next day both men got up in good season and the next day was very good and both of them got up. The crofter was in a hurry to milk his cow and the other man probably thought he should not stay in bed when the head of the house had gotten up. Grammatically also ye sentence aap acche se suniye.
The crofter was in a hurry to milk his cow. Why was he in a hurry? The crofter was hurry because he wanted to milk his cow. And when our guest, our rat trap seller, saw that the owner of the house had gotten up, then he should not stay in the bed. So, and the other man who was a guest and our famous rat trap seller was there, he thought he should not stay in bed. Usko bed mein nahi rehna chahiye, sona nahi chahiye. When the head of the house had gotten up. Perfect past tense. Jab ghar ka mukhiya, ghar ka main person bed mein se, neend mein se uth gaya hai, to mujhe bed mein nahi rehna chahiye. Aisa soch kar humare guest ne bhi apni he got up and came out of his bed. They left the cottage at the same time because both of them wanted to go somewhere, and that's why both of them left the cottage at the same time. It is active voice sentence. Now let's make it passive. The subject of the sentence is they, verb is left, and object is the cottage. सिंपल पास्ट टेंस का ये सेंटेंस है. कैसे पता चला? लीव का वी टू लेफ्ट लगाया गया है. तो द कॉटेज वॉज लेफ्ट एट द सेम टाइम बाय देम. द कॉटेज वॉज लेफ्ट, ये मैंने क्या किया? एक्टिव का पैसिव कर दिया. द क्रॉफ्टर लॉक्ड द डोर एंड पुट द की इन हिज पॉकेट. The crofter locked the door and put the key in his pocket. ये दो sentences हैं और both the sentences are connected with and. So it is a compound sentence. So if you are asked to turn the sentence into a simple sentence, आपको exam में ये पूछा जाता है कि आप इसका simple sentence बनाए, तो after locking the door, कोमा द क्रॉफ्टर पुट द की इन हिज पॉकेट. याद रहेगा? बराबर अच्छे से याद रखना. आफ्टर लॉकिंग द डोर द क्रॉफ्टर पुट द की इन हिज पॉकेट. ये मैंने क्या किया? कंपाउंड का सिंपल सेंटेंस किया. द मैन विद द रेड ट्रैप सेड गुड बाय एंड थैंक यू एंड देयर अपॉन ईच वेंट हिज ओन वे. The man with the red trap said goodbye and thank you. तो इसका हम simple करना है, तो after saying goodbye and thanking him, both went their own way. Both of them went to their own way. But half an hour later, आधे घंटे के बाद कुछ हुआ. The red trap peddler stood again before the door. हमारा जो पेडलर था, रेड ट्रैप सेलर था, वो फिर से क्रॉफ्टर के घर पे आ गया और दरवाजे के सामने खड़ा रह गया. आप लोग ये सोच रहे होंगे कि वो दरवाजा तोड़ देगा अंदर आके, कुछ वो थीवरीज तो करता था तो कुछ चुरा लेगा और निकल जाएगा. लेकिन वो बड़ा ही इंटेलिजेंट था. उसने क्या किया? He did not try to get in, however. डोर के सामने खड़ा था लेकिन वो अंदर जाने की उसने कोशिश नहीं की. पर उसने क्या किया? He only went up to the window, smashed a pen stuck in his hand and got hold of the pouch with 30 kronor. So he knew that near the window there was a leather pouch and there were 30 kronors in that leather pouch. तो उसने क्या किया? वो विंडो के पास गया, पेन में जो ग्लास था उसको स्मैश किया और अपना हाथ अंदर डाला. एग्जैक्टली ही न्यू वेयर इट इज. तो उसने वहां से पाउच निकाला, उसमें से पैसे निकाले, पाउच अपनी जगह पे रख दिया, पैसे अपने पॉकेट में रख दिया और वो चला गया. सो ही वेंट टू द विंडो, स्मैश्ड अ पेन stuck in his hand and got hold of the pouch with the 30 kronor. He took the money and thrust it into his own pocket. उनमें से money, पैसे निकाल दिए और अपने खुद के pocket में पैसे को डाल दिया. Then he hung the leather pouch very carefully back in its place and went away. फिर उसने leather pouch था उसका, वो carefully वहाँ पे रख दिया जैसा ही रखा हुआ था और वो वहाँ से चला गया.
As he walked along with money in his pocket, he felt quite pleased with his smartness. वो अपने आप को कॉन्ग्रेचुलेशन कह रहा था कि तुम बड़े स्मार्ट हो, क्योंकि उसने बड़े इंटेलिजेंटली वो क्रॉफ्टर आगे चला गया। आधे घंटे के बाद वो आया, डोर को लॉक, डोर में जो लॉक था वो भी नहीं तोड़ा, सिर्फ विंडो में से पाउच निकाला, पैसे निकाला और वो चला गया। As he walked along with the money in his pocket, he felt quite pleased with. आपको एरर्स रेक्टिफाई करने की 3 marks में, आप 3 marks में ये क्वेश्चन आपको पूछा जाता है। तो एरर रेक्टिफाई में शायद ये क्वेश्चन आ जाए, प्लीज के बाद विथ ही आएगा। ही फेल्ट क्वाइट प्लीज्ड विथ, प्लीज्ड के साथ क्या आएगा? विथ, क्योंकि वो किससे प्लीज्ड था? अपनी स्मार्टनेस से वो प्लीज्ड था। आपको ये इंफॉर्मेशन याद रखनी है। हाउ मच मनी डिड ही टेक, ये इंफॉर्मेशन एमसीक्यू के लिए है, तो 30 crore और। He realized, of course, that at first he dared not continue on the public highway, but must turn off the road into woods. तो जब वो आगे चला गया, तो अपनी स्मार्टनेस पे खुश होता हुआ, he was continuing his walking. He thought that he should not continue on the public highway. शायद वो क्रॉफ्टर घर पे वापस आ जाएगा और उसको जब पता चलेगा तो वो किसी को इन्फॉर्म करेगा और वो हमारा जो रेड ट्रैप सेलर है वो शायद ही पकड़ा जाए। इसलिए उसने अपनी सेफ साइड रखने के लिए ये उसने बेटर समझा कि ही शुड कंटिन्यू इन टू द वुड्स। वहाँ पास में ही वुड्स था, थोड़ा फॉरेस्ट एरिया था, तो वहाँ पे उसे जाना चाहिए। ड्यूरिंग द फर्स्ट आवर्स दिस कॉज्ड हिम नो डिफिकल्टी। The first hours he was very happy and there was not any difficulty. He was walking into the woods without any efforts. Later in the day it became worse. तो वॉर्स इज कंपेरेटिव एडजेक्टिव, तो पहले से स्थिति ज्यादा खराब हो गई। फॉर इट वॉज अ बिग एंड कंफ्यूजिंग फॉरेस्ट विच ही हैड गॉटन इन टू। जो फॉरेस्ट जिसमें वो एंटर हुआ था, इट वॉज नॉट एन ईजी फॉरेस्ट, इट वॉज अ लिटिल बिट कंफ्यूजिंग फॉरेस्ट, एंड दैट्स वाई द थिंग हैड बिकम लिटिल बिट वर्स फॉर हिम। ही ट्राइड टू बी श्योर टू वॉक ऑन अ डेफिनेट डायरेक्शन, बट द पाथ्स ट्विस्टेड बैक एंड फोर्थ सो स्ट्रेंजली। So he tried to walk on a definite direction. वो fixed direction में जाने के लिए उसने efforts किए, ऐसा नहीं है कि उसने efforts नहीं किए। He tried to walk on a fixed direction, but what happened? The paths twisted back and forth so strangely. The paths were so round and they twisted back so strangely. He walked and walked without coming to the end of the wood, and finally he realized that he had only been walking around the same part of the forest. The paths were twisted, they were round. He continuously walked, but he couldn't see the end of the forest. Why? Because they were twisted roads. And at the end of the day, he felt that, he realized that he had only been walking around the same part of the forest. वो same part में ही round round चल रहा था, round में कहीं भी उसको forest का end नहीं दिखाई दिया। All at once he recalled his thoughts about the world and the rat trap. और all of a sudden he recalled यानी he remembered, उसको याद आया। क्या याद आया? His thoughts about the world and the rat trap। आपको याद होगा उसने in the beginning of the lesson ऐसा सोचा था कि ये पूरी दुनिया एक रेड ट्रैप है, गॉड हैज कैप्ट द बेट्स फॉर एवरीवन, एंड वंस वी टच द बेट एंड वी आर शट इनटू द ट्रैप। आपको याद है ना, रेड ट्रैप सेलर ने ऐसा दुनिया के लिए सोचा था, तो वो बात उसको याद आई। नाउ हिज ओन टर्न हैड कम, अब रेड ट्रैप में फंसने की बारी उसकी आई। कौन सा बेट उसने टच किया? 30 crore जो उसने
उस क्रॉफ्टर का था, वो क्रॉफ्टर के 30 क्रोनर्स ना बेट को उसने टच कर दिया, अब वो फंस गया। नाउ हिज ओन टर्न हैड कम, ही हैड लेट हिमसेल्फ बी फूल्ड बाय अ बेट एंड हैड बीन कॉट। वो उसने अपने आप को फूल बना दिया क्योंकि बेट को टच किया कि ट्रैप में कॉट होना फाइनल है, वो जानता था। फिर भी वो मूर्ख बना और उसने बेट को टच किया, उसने मनी को चुराया। द होल फॉरेस्ट विथ इट्स ट्रंक्स एंड ब्रांचेस, इट्स थिकेट्स एंड फॉलन लॉग्स क्लोज्ड इन अपॉन हिम लाइक एन इनपेनेट्रेबल प्रिजन फ्रॉम विच ही कुड नेवर एस्केप। ये सब उसके सामने जो था, द ट्रंक्स एंड ब्रांचेस ऑफ द ट्रीज, द ट्रंक एंड ब्रांचेस, द थिकेट्स एंड फॉलन लॉग्स, वो बड़े बड़े लॉग्स वहां पे थे, ये सब लाइक एन इनपेनेट्रेबल प्रिजन। इनपेनेट्रेबल इट मीन्स जहां पे कोई प्रवेश नहीं कर सकता, उसको क्या बोलते हैं, इनपेनेट्रेबल। पेनेट्रेबल का ये ऑपोजिट है, तो ये एक प्रिजन जैसा था और वहां से कोई एस्केप नहीं था। ही कुड नेवर एस्केप, उसको पता चल गया था। इट वॉज लेट इन डिसेंबर एंड डार्कनेस वॉज ऑलरेडी डिसेंडिंग ओवर द फॉरेस्ट, एंड नाउ वी हैव ऑल्सो एंटर्ड इन डिसेंबर, सो वी नो दैट द डार्कनेस ऑलरेडी डिसेंड वेरी अर्ली, सो इट वॉज लेट इन द डिसेंबर एंड डार्कनेस वॉज ऑलरेडी डिसेंडिंग ओवर द फॉरेस्ट। दिस इंक्रीज्ड द डेंजर एंड इंक्रीज्ड ऑल्सो हिज ग्लूम एंड डिस्पेयर, विच थिंग इंक्रीज्ड हिज डिस्पेयर, उसकी निराशा, उसकी डिस्पेयर कैसे इंक्रीज हुआ, क्योंकि वो फंस गया था फॉरेस्ट में, डिसेंबर का मंथ था और फॉरेस्ट में डार्क हो गया, तो ही वॉज फुल ऑफ ग्लूम एंड डिस्पेयर, वो दुखी हो गया। फाइनली ही सो नो वे आउट एंड ही सेंक डाउन इन द फोर ऑन द ग्राउंड टायर्ड टू डेथ थिंकिंग दैट हिज लास्ट मोमेंट हैड कम। तो डेंजर इट दिस इंक्रीज्ड द डेंजर एंड इंक्रीज्ड ऑल्सो हिज ग्लूम एंड डिस्पेयर, वो निराश हो गया। और फाइनली ही सो नो वे आउट, बाहर निकलने का कोई रास्ता उसको दिख नहीं रहा था। एंड ही सेंक डाउन ऑन द ग्राउंड, सिंक डाउन इट मीन्स नीचे बैठ गया, गिर गया, ग्राउंड पे वो गिर गया, टायर्ड टू डेथ थिंकिंग दैट इज लास्ट मोमेंट हैड कम। और उसको उसने ऐसा सोचा कि उसकी लास्ट मोमेंट आ गई है। बट जस्ट एज ही लेड हिज हेड ऑन द ग्राउंड ही हर्ड अ साउंड, अ हार्ड रेगुलर थम्पिंग। लेकिन जब वो ग्राउंड पर बैठा और उसका हेड उसने ग्राउंड पर रखा सोने के लिए, तो उसको एक साउंड सुनाई दी गई एंड इट वॉज अ रेगुलर थम्पिंग साउंड थी। सॉरी, देर वॉज नो डाउट एज टू वॉट दैट वॉज, और उसको समझ में आ गया कि वो क्या था। ही रेज्ड हिमसेल्फ, उसने अपने आप को रेज किया। दोज आर द हैमर स्टॉक्स फ्रॉम एन आयर मिल, पास में ही कहीं पे आयरन मिल होगी, और दोज आर द साउंड ऑफ द हैमर स्टॉक्स, कोई हैमर्स का स्टॉक लगा रहा है, इसीलिए ये रेगुलर थंपिंग की आवाज उसको आ रही थी। देर मस्ट बी पीपल नियर बाय, और वहां पे आयरन मिल होगी तो नेचुरली देर मस्ट बी पीपल नियर बाय। ही समोन ऑल हिज स्ट्रेंथ, उसने अपनी पूरी ताकत को समोन की, एकत्र की। गॉट अप एंड स्टेगर्ड इन द डायरेक्शन ऑफ द साउंड, सो ही नाउ द रे ऑफ होप वॉज सीन टू दैट रेड ट्रैप सेलर एंड दैट्स वाई ही गॉट अप एंड स्टेगर्ड, वो अच्छे से ठीक से चल नहीं रहा था, दैट्स वाई ही स्टेगर्ड इन द डायरेक्शन ऑफ द साउंड। The Romsco Iron Works, which are now closed down, were not so long ago a large plant with smelter, rolling mill, and forge. So, what was that? Which place was that? What was it? The Romsco Iron Works.
ये रोम्स्को का नाम आपने सुना हुआ लगता है ना आपको। कौन वहां पे काम कर रहा था? क्रॉफ्टर। ये क्रॉफ्टर ने इसका मेंशन किया था, आपको शायद याद होगा। तो रैम्सको आयरन वर्क्स विच आर नाउ क्लोज डाउन, नाउडेज इन मॉडर्न एज दीज आयरन मिल्स आर क्लोज डाउन, बट लॉन्ग एगो व्हेन आवर रेड ट्रैप सेलर वाज गोइंग देयर दे वर नॉट क्लोज्ड। इट वाज अ लार्ज प्लांट, ये छोटा प्लांट नहीं था। वो लड़खड़ाता हुआ वहां पे पहुंचा और उसने देखा कि ये छोटा प्लांट नहीं था। इट वॉज अ बिग प्लांट, लार्ज प्लांट विथ स्मेल्टर। स्मेल्टर का क्या मतलब है कि एक ऐसी प्लेस जहां पे मेटल का एक्सट्रैक्शन निकलता था, मेटल को पिघाल कर उसका उसमें उसका लिक्विडिफाइड करके उसका एक्सट्रैक्ट निकालते थे, तो उसको क्या बोलते हैं? स्मेल्टर। इट वॉज ऑल्सो अ रोलिंग मिल और देर वॉज ऑल्सो अ फोर्ज। फोर्ज का मतलब होता है, फोर्ज यानी एक भट्टी जिसे हम फर्नांस बोलते हैं। सो देर वॉज फर्नांस ऑल्सो, देर वॉज ऑल्सो अ स्मेल्टर जहां पे कोई मेटल को पिघाल कर उसका लिक्विड बनाते थे। रोलिंग मिल भी थी वहां पे और फोर्ज भी थी। फोर्ज यानी फर्नांस, ये बहुत ही गर्म भट्टी, इसे क्या बोलते हैं? फोर्ज बोलते हैं। इन द समर टाइम लॉन्ग लाइन्स ऑफ हेविली लोडेड बार्जेस एंड स्काउज स्लीड डाउन द कैनल विच लेड टू द लार्ज इनलैंड लेक, एंड इन द विंटर टाइम द रोड्स नियर द मिल वेर ब्लैक फ्रॉम ऑल द कोल डस्ट विच सिफ्टेड डाउन फ्रॉम द बिग चारकोल क्रेट्स। सो इन द समर टाइम लॉन्ग लाइन्स ऑफ हेविली लोडेड बार्जेस, बार्जिस का क्या मतलब था? मतलब है भारी बोझ उठाने वाली बड़ी बड़ी जो नाव होती है, फ्लैट बॉट होती है, जो बड़ी होती है और बड़ा हेवी वेट वो कैरी कर सकती है, इसे क्या बोलते हैं? बार्जिस। सो इन द समर टाइम लॉन्ग लाइन्स ऑफ हेविली लोडेड बार्जिस एंड स्काउज स्लीड डाउन द केनाल, केनाल में से स्लीड कर देते थे। स्काउ को भी क्या बोलते हैं कि एक फ्लैट बॉट होती है, उसको क्या बोलते हैं? स्काउ। तो वहां से जो मटेरियल रेडी होता था, मेटल का होता था, तो हेवीली जो हेवी लोड उठाने वाली बार्जेस एंड स्काउस होती है वो कैनल में से सरकती रहती थी, स्लीड डाउन होती थी। विंटर में वे लोग मटेरियल रेडी करते हैं और समर में वो उसको मार्केट में ले जाते थे बड़ी बड़ी नाव के माध्यम से। सो इन द समर लॉन्ग लाइन्स ऑफ हेविली लोडेड बार्जेस एंड स्काउज स्लीड डाउन इन द कैनल विच लेड टू अ लार्ज इनलैंड लेक। ये इंफॉर्मेशन आपको याद रखनी है कि कहाँ पे ले जाते थे? लेक में ले जाते थे। एंड विंटर टाइम, तो विंटर टाइम में वे लोग क्या करते थे? द रोड्स नियर द मिल वेर ब्लैक फ्रॉम द कोल डस्ट। कोल डस्ट से ये मिल के जो रोड थे वो ब्लैक हो जाते थे। ब्लैक क्योंकि जो फर्नांस में कोल रखते थे और वहां पे वो सब बनाते थे। इन द विंटर टाइम द रोड्स नियर द मिल वर ब्लैक फ्रॉम ऑल द कोल डस्ट विच सिफ्टेड डाउन फ्रॉम द बिग चारकोल क्रेट्स। सो सिफ्ट डाउन का मतलब क्या होता है? सेपरेट हो जाना। और क्रेट्स का मतलब होता है एक बड़ा वाला फ्रेम, तो चारकोल का फ्रेम बन जाता था सब वहां पे, और वहां से कोल डस्ट से पूरा रोड ब्लैक हो जाता था क्योंकि काम चालू रहता था विंटर में। सो इट वॉज द एटमोस्फियर ऑफ रामस्को मिल विच आर क्लोज नाउडेज, बट वेन दे वर वर्किंग सो मेनी आवर्स अ डे एंड दे वर्क वेरी हार्ड इन विंटर टाइम एंड इन समर दे जस्ट सेंट द थिंग्स इन टू बिग बार्ज एंड इन टू द बॉट्स एंड इन टू द स्काउज टू द इनलैंड लेक। During one of the long dark evenings just before Christmas, the master smith and his helper sat in the dark forge near the furnace waiting for the pig iron which had been put in the fire to be ready to put on the anvil.
सो ऐसे ही एक इवनिंग थी, क्रिसमस के डेज आ रहे हैं, क्योंकि हमें इन द लास्ट पैराग्राफ हमको बताया गया कि दे वेर द डेज ऑफ लेट डिसेंबर, सो द क्रिसमस डेज वो कमिंग, एंड इट वॉज ऑल्सो अ डार्क इवनिंग विथ टू रीजन्स. वन रीजन वॉज कॉल एंड अनदर रीजन वॉज इट वॉज वेरी विंटर इवनिंग, सो इट बिकेम डार्क वेरी अर्ली. सो जस्ट बिफोर क्रिसमस द मास्टर स्मिथ एंड हिज हेल्पर, जो स्मिथ होता है, मास्टर स्मिथ चीफ होता है वहां का, एंड विथ हिज हेल्पर सेट इन द डार्क फोर्ज नियर द फर्नांस, वो फर्नांस के पास ही बैठे थे, वेटिंग फॉर द पिग आयरन, बड़ा वाला पिग आयरन विच हैड बीन पुट इन द फायर. पैसिव वॉइस का सेंटेंस है, इट हैड बीन पुट इन द फायर टू बी रेडी टू पुट ऑन द एनविल. एनविल का क्या मतलब है? लोहे का बड़ा सा ब्लॉक, आयन का बड़ा वाला ब्लॉक, उसे क्या बोलते हैं? एनविल. तो वो एक उसने एक पीग आयन, आयन का बड़ा वाला टुकड़ा उसने फर्नांस में डाला था, और वे लोग राह देख रहे हैं कि जब वे रेडी हो जाए, ये पिग आयन रेडी हो जाएगा तो वो एनविल पे उसे रखेंगे, फिर उसको शेप देंगे. एवरी नाउ एंड देन वन ऑफ देम गॉट अप टू स्टर द ग्लोइंग मास विथ अ लॉन्ग आयन बार, रिटर्निंग इन अ फ्यू मोमेंट्स ड्रिपिंग विथ पर्सपिरेशन, दो ही वॉज द सॉरी ही एज वॉज द कस्टम ही वॉर नथिंग बट अ लॉन्ग शर्ट एंड अ पेयर ऑफ वुडन शूज. So you can imagine the whole thing. So it was winter evening. The coal was everywhere. The smoke was also dark, and there was a big furnace into the iron mill. And Chief Smith was sitting near the iron furnace with his helper, and they had put a pig iron into the furnace, and they were waiting to that when the pig iron will be ready, they will put the pig iron on the anvil, and every now and then one of them got up to stir the metal which was boiling into the furnace, as it was the custom and as it was the tradition. They wore nothing but a long shirt and a pair of wooden shoes. उसने कुछ नहीं पहना था, बड़ा वाला शर्ट लॉन्ग पहना था एंड वुडन शूज पहना था. तो एवरी नाउ एंड देन वो जो लिक्विड मेटल थी उसको हिलाते रहते थे. ऑल द टाइम देर वेर मैनी साउंड्स टू बी हर्ड इन द फोर्ज, द बिग बेलोज ग्रोन एंड बर्निंग कॉल क्रैक्ड. सो देर आर मैनी बिग साउंड्स टू बी हर्ड इन द फोर्ज, फोर्ज में से बड़े बड़े साउंड्स आ रहे थे. कौन से साउंड आ रहे थे? द बिग बेलोज ग्रोन. बेलो का मतलब क्या होता है, आपको शायद आप इमेजिन कर सकते हैं. एक ऐसा डिवाइस होता है जिससे हम एयर को ब्लो करते हैं. तो अ डिवाइस टू ब्लो एयर फॉर फायर, फायर के लिए जो हम एयर ब्लो करते हैं, जिसे गुजराती में हम बोलते हैं धमण, तो उसे क्या बोलते हैं इंग्लिश में? बेलोज. द बिग बेलोज ग्रोन एंड द बर्निंग कोल क्रैक्ड. तो बर्निंग कोल होता है वो क्रैक होता था. द फायर बाय शोवेल चारकोल इन टू द माउ ऑफ द फर्नास, माउ इट मीन्स अ बिग ओपन माउथ विद अ ग्रेट डील ऑफ क्लेटर. आउटसाइड रोड द वॉटर फेल एंड द शार्प नॉर्थ विंड व्हिप्ड द रेन अगेंस्ट द ब्रिक टाइल रिफ रूफ. तो थोड़ी सी बारिश की भी आवाज आ रही थी. सो द फायर बॉय क्या रख रहा था? अपने उसके हाथ में एक शोवेल था, और शोवेल से चारकोल है वो फर्नांस के माव में से डाल रहा था. आउटसाइड रोड द वॉटरफॉल, बाहर से वॉटरफॉल की आवाज आ रही थी, क्योंकि बाहर शायद इट हैड स्टार्टेड रेनिंग. इट वॉज Probably on account of all this noise that the blacksmith did not notice that a man had opened the gate and entered the forge until he stood close up to the furnace. इतनी बड़ी बड़ी आवाजें आ रही थी, इसीलिए शायद ब्लैकस्मिथ को पता नहीं चला कि एक आदमी ने दरवाजा खोल दिया है, और वो पास आके खड़ा रह गया. तब जाके उसको पता चला कि समवन हैड एंटर्ड द रोम्स्को आयरन मिल. तो यहाँ पे हम आज का ये लेक्चर फिनिश करते हैं. नेक्स्ट लेक्चर में फिर मिलेंगे.
तब तक के लिए गुड बाय एंड थैंक यू वेरी मच।